शिखा एकेडमी पे आपका स्वागत है दोस्तों। आरआरबी एनटीपीसी का स्टेज 2 का एग्ज़ाम हो गया है। आंसर की और बाकी सब क्रम में चल रहा है। अब अगला जो स्टेज है आरआरबी एनटीपीसी का, वो है आपका टाइपिंग टेस्ट और एप्टीट्यूड टेस्ट। तो आपको पता होगा कि ग्रेजुएट लेवल का जो एग्ज़ाम है इसमें एप्टीट्यूड प्लस टाइपिंग टेस्ट है। अभी मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन अंडर ग्रेजुएट एग्जाम जो है इसमें सिर्फ टाइपिंग टेस्ट है, इसमें एप्टीट्यूड टेस्ट नहीं है। 2025 का जो आया था वैकेंसी, उसमें सबसे ज़्यादा ये था ग्रेजुएट वाला और अंडर ग्रेजुएट वाला कम था। अच्छा, इसमें जो एप्टीट्यूड टेस्ट है जो ग्रेजुएट वाला मैंने बताया, इसमें सिर्फ 2 पोस्टों के लिए है, स्टेशन मास्टर और ट्रैफिक असिस्टेंट के लिए, बस 2 ही में। इसके लिए कोई एरिया नहीं डिसाइड है कि आपको कितना लाना है, 30 लाना है, 25 लाना है। वो एक एप्टीट्यूड टेस्ट है जिसका अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं कि एप्टीट्यूड टेस्ट कैसे होगा, क्या उसका प्रोफार्मा है, क्या क्या उसमें पूछा जाएगा, तो उसके लिए आपको आरडीएसओ की वेबसाइट पे जाना है और वहीं एक डायरेक्टरीज में करके जाएंगे और आगे क्लिक करते जाएंगे। जैसा कि नोटिफिकेशन में ही दिया है कि ये एप्टीट्यूड टेस्ट अगर आपको समझना है तो आरडीएसओ की वेबसाइट पे मिल जाएगा। अब इसमें उसी में ग्रेजुएट वाले में ही 2 पोस्ट और हैं, जो सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट। इनके लिए टाइपिंग स्किल टेस्ट भी है, कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट। जो इसमें आप एक और चीज मैं क्लियर कर दूं, सब लोग पढ़े होंगे, जो नहीं पढ़े उनके लिए मैं बता रहा हूं, या तो आपको इंग्लिश में करना है या तो आपको हिंदी में करना है, कोई एक में करना है। हिंदी में आप इंग्लिश में जब करेंगे तो आपके 30 वर्ड पर मिनट का स्पीड होना चाहिए और हिंदी में जब करेंगे तो 25 वर्ड पर मिनट स्पीड चाहिए। अब ये आ गया आपका जो अंडर ग्रेजुएट यानी कि 12वीं पास वाला जो बच्चा जो फॉर्म भरा था अंडर ग्रेजुएट वाला, उसके लिए था ये। अकाउंट कम क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, सिर्फ इसी 2 पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट है और किसी के लिए नहीं है। और भी उसमें 2 पोस्टें हैं जिसके लिए नहीं है। तो इंग्लिश में सेम वही है, 30 और 25 हिंदी के लिए। ये आप चीज़ समझिए। अब कुछ चीज़ मैं आपको एक और बताता हूँ जो कि आपके टाइपिंग में काफ़ी हेल्प करेगा। वो है एक ये आरआरबी एनटीपीसी के लिए स्पेशली डिज़ाइन mytestrank.com एक वेबसाइट है जिसपे आप अपनी टाइपिंग स्पीड को इन्हांस कर सकते हैं। टाइपिंग टेस्ट सीरीज जो दिया हुआ है, 1000 से ज़्यादा इस पे टाइपिंग टेस्ट पड़े हुए हैं। कुछ आपको फ्री भी है, इसमें आप देख लीजिएगा। वेबसाइट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और लिंक आपको और कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा। कुछ एक चीज़ें मैं बता दूं जो कि आरआरबी एनटीपीसी का जो टाइपिंग टेस्ट है, जो बाकी के एग्जामों के जो टाइपिंग टेस्ट है उससे अलग है। अब जैसे मैं यूपी की बात करूं तो यूपी का जो जूनियर असिस्टेंट का होता है उसमें हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया जाता है। इसमें सिर्फ आपको कोई एक भाषा का करना है। लेकिन फ़ायदा नुकसान में मैं भी बता देता हूँ। जो आरआरबी एनटीपीसी का जो टाइपिंग टेस्ट होता है इसमें आपको वर्ड हाईलाइटेड नहीं मिलेगा, प्लस इसकी पेनाल्टी भी ज़्यादा है। आप इरेज करके सही नहीं कर सकते हो। उसके बाद आप पैराग्राफ को आपको खुद ही स्क्रॉल करना पड़ेगा माउस के माध्यम से, जैसे वो सब इसमें पड़ा हुआ है। इस वेबसाइट पे आप जाएंगे mytestrank.com में, बिल्कुल जैसे आरआरबी एनटीपीसी में एग्जाम में पिछले साल पूछा गया था, टाइपिंग टेस्ट जैसे कराया था जिस तरीके से, वैसे इन्होंने अपने आरआरबी एनटीपीसी वाले सेक्शन में डाल रखा है। आपको वैसा ही मिलेगा जैसा कि एग्जाम में पूछा गया और संभावना जो है कि आगे पूछा जाएगा। और कंटेंट भी वैसा है, पैराग्राफ कैसा होना चाहिए, उसमें न्यूमेरिक हो, कुछ स्पेशल कैरेक्टर होंगे नहीं होंगे, किस तरीके से है, वो सारी चीज़ें इन्होंने बहुत अच्छे से डिज़ाइन कर रखा। आप एक बार जरूर चेक करिएगा mytestrank.com। अब
आरआरबी एनटीपीसी का एग्ज़ाम जो है ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, आपको पता है, जो टाइपिंग टेस्ट हो या फिर एप्टीट्यूड टेस्ट हो। लेकिन एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए आपको 30% जो मेरिट बनेगी ग्रेजुएट वाली, उसमें 70% रिटन बेस्ड है और 30% एप्टीट्यूड टेस्ट का जुड़े। लेकिन अंडर ग्रेजुएट में और टाइपिंग के लिए जो ग्रेजुएट वाले हैं वो आप सिर्फ क्वालिफाई हैं, उसका कोई मार्क्स नहीं ऐड होगा। तो ये आप ध्यान में रखते हुए इस चीज़ को आप बेहतर तरीके से, अब आपके पास अब कोई रिटन एग्जाम की तैयारी तो करनी नहीं है आरआरबी। मैं आज सिर्फ बात एक कैंडिडेट के बिहार पे नहीं कर रहा हूँ जो सिर्फ टारगेटेड आरआरबी एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं, मैं उनके लिए बात कर रहा हूँ। बाकी और भी परीक्षाएं अभ्यर्थी देते हैं, जो भी हमारे भाई बंधु हैं, वो नौकरी चाहिए तो कोई ज़रूरी थोड़ी में है कि आरआरबी एनटीपीसी ही है। अब किसी का सपना ये है कि नहीं हमको स्टेशन मास्टर ही बनना है, ट्रैफिक असिस्टेंट बनना है, या फिर जो इसमें एक कॉमर्शियल का बहुत अच्छा जो जॉब एक प्रोफाइल है ग्रेजुएट वाले में लेवल 6 का, वही बनना है। तो उसके लिए मैं बात बोल रहा हूँ कि अगर आपके पास अब नेक्स्ट स्टेज के नाम पे रखा गया है तो वो है या तो आपका एप्टीट्यूड टेस्ट या फिर टाइपिंग टेस्ट। तो आप पूरी तरह से इसमें जुट जाइए। आखिरी मेरी बात थी ये कि इसका टेस्ट होगा कब, तो ज़्यादातर लोगों ने देख भी लिया होगा, बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे पड़ा हुआ है, वेबसाइट भी कुछ बता रही हैं और भी चीज़ें हैं, यूट्यूब पे पड़ा हुआ है। वैसा ही लगभग प्रेडिक्शन ये जा रहा है कि सितंबर में आपका टाइपिंग टेस्ट होने की संभावना है। ये प्रोबेबिलिटी मैं बता रहा हूँ, और सितंबर में इसलिए कह रहा हूँ कि ये जो अगस्त का महीना है, ये बाकी जो प्रक्रियाएँ हैं बीच में वो सब कंप्लीट कर ली जाएंगी, ये सितंबर में जाएगा। हो सकता है कि मिड से स्टार्ट हो या फिर फर्स्ट वाले में ही, लेकिन ये सितंबर में। तो मोटे तौर पे आपको अगर मैं बता दूं तो आपके पास सिर्फ 1 महीने का टाइम है, आप 1 महीना मान के चलिए। और मेरा जो अनुभव है मैं उसको बता रहा हूँ। आप सबसे पहले की को याद करिए अपने दिमाग में, आपकी किस फिंगर से कौन सा की दबे, उसके बाद आप बिना कीबोर्ड को देखे हुए टाइपिंग करना शुरू करिए। और जिसके पास सुविधाएं नहीं है, बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी होते हैं जिनके पास अपना खुद का लैपटॉप नहीं होता है, खुद का कंप्यूटर नहीं होता है, खुद का सिस्टम नहीं होता है, तो उनके लिए ये है कि आप किसी अपने नज़दीकी एडवोकेट साहब के पास जाइए, उनसे बोले कि मैं आपका ये टाइपिंग करके मैं दे दूंगा, या फिर आसपास के जो सेंटर हैं वहाँ पे जाइए, उनको पर आवर के हिसाब से पे करके उनसे सीख लीजिए। ऐसे बहुत सारी सुविधाएं आप अरेंज करिए, क्योंकि मैं इन सब दौर से गुजरा हूँ, इसीलिए भावनाएं समझ सकता हूँ। तो आपको व्यवस्थाएं करनी पड़ेंगी, ऐसे मिल जाएंगी। आज के समय में थोड़ा सा आसान हो गया है, पहले बहुत कठिन हुआ करता था, अभी काफ़ी ईजी हो गया। थैंक यू दोस्त। इससे रिलेटेड अगर आपका कोई भी अगर जानकारी आपको चाहिए होगी, आप हमारे जो कमेंट सेक्शन है उसमें पूछिएगा, मैं जनरली उसका आंसर दूंगा। और थैंक यू।